إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان متفق عليه محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العالمین کا بے انتہا احسان و کرم ہے اور تمام قسم کی تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں جس نے ہم کو آپ کو ایک ایسے دین سے نوازا جس دین نے ہمیں اور آپ کو نیکیوں کے اتنے راستے اور اتنے شعبے عطا کیے ہیں کہ جن پر عمل کر کے انسان دنیا و آخرت دونوں کی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے اس آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر انگنت و بے شمار درود و سلام ہوں جنہوں نے اللہ کی طرف سے لائے ہوئے ان تمام نیک راستوں کی نہ صرف قولی طور پر وضاحت کی بلکہ عملاً اسے کر کے دکھا دیا تاکہ ہم اور آپ یہ نہ کہہ سکیں کہ یہ ناممکن ہے ہمارے اور آپ کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے ہماری اور آپ کی زندگی بنائی ہی اس لیے ہے تاکہ ہم اللہ رب العالمین کے بندے بن کر اس دنیا میں اتنی بھلائیاں کریں کہ یہ دنیا امن سے بھلائیوں سے بھر جائے اور اسی وجہ سے ہم کو اور آپ کو مومن کہا جاتا ہے۔ مومن کا ایک معنی ہم نے اور آپ نے جانا ہوا صاحب ایمان، ایمان والا۔ ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ امن دینے والا، تو مومن کا معنی ہونا چاہیے امن دینے والا، ایک معنی یہ بھی۔ اس لحاظ سے ہمیں اور آپ کو پوری دنیا کو امن دینے والا ہونا چاہیے اور ایک شخص جب یہ اقرار کر لیتا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں تو وہ اس اقرار کے ساتھ یہ اقرار بھی کر لیتا ہے گویا کہ اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہیں سب میری طرح اللہ کے بندے اور سب کے ساتھ میرا برتاؤ بھلا اور بہتر ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ ہود میں فرمایا هو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام وکان عرشہ علی الماء، اور اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے زمین و آسمان کو چھ دنوں میں پیدا کیا جبکہ اس کا عرش پانی پر تھا۔ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ آزمائے کہ تم میں سے کون سا شخص بہترین عمل والا ہے۔ بہترین عمل کو جانچنے کے لیے ہماری اور آپ کی ہویا پیدائش ہوئی۔ اس سے ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ رب العالمین نے بہترین عمل کے ساتھ ساتھ بدترین عمل کرنے کی بھی قوت بخشی، تبھی نہ جانچنا ہوگا۔ جانچنے کی کیفیت اسی وقت ہوگی جب آدمی میں دونوں کیفیات، دونوں طرح کے اعمال پر وہ قدرت رکھتا ہو، اور اللہ رب العالمین نے اس کی ہمیں قدرت دی۔ کچھ کام تو ایسے ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے ہم کو اور آپ کو مجبور کیا ہے کہ ہم اس کے سوا دوسرے طریقے سے کام نہیں کر سکتے۔ جیسے ہم کو اور آپ کو اللہ رب العالمین نے آنکھیں دی، اس سے ہم صرف دیکھ سکتے ہیں، دیکھنے کا کام ہم صرف آنکھوں سے ہی لے سکتے ہیں،
आंखों के सिवा किसी और उज्व से देखने का काम नहीं ले सकते, सुनने का काम हम सिर्फ कानों से ही ले सकते हैं, किसी और उज्व से सुनने का काम नहीं ले सकते। मजबूर है हम अल्लाह की इताअत करने पर, इस सिलसिले में हम मजबूर हैं कि कान से सुने, आंख से देखें, मुंह से बोले, नाक से सुने, लेकिन इन्हीं कामों को करने के सिलसिले में यह आजादी भी हासिल है कि आंख से जो चाहे देखें, अच्छी चीज देखें, बुरी चीज देखें, कान से जो चाहे सुने, जुबान से जो चाहे बोले। अगर आप चाहे तो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करें, और आप चाहे किसी से कलिमा शिर्क का इकरार करें। अगर आप चाहे, आपको ये छूट है, इख्तियार हासिल है, यही आजमाइश है, इसी का नाम आजमाइश का, यही मफहूम है कि यहां आजमाइश इसी में, जिस सिलसिले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको और आपको आजादी दी है, उस आजादी में हमारी और आपकी आजमाइश है। जहां बंदिश है वहां तो कुछ कर नहीं सकते, वहां तो हम मजबूर हैं कि आंख ही से देखें, कान ही से सुने, लेकिन जो आजादी हासिल है कि हम जिस तरह से आंख को चाहे इस्तेमाल करें, ये इस्तेमाल हम अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कहने के मुताबिक कर लें तो हम मोमिन हो गए, हम मुस्लिम हो गए, हम उस अपने कान को अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें, अपने तरीके के मुताबिक इस्तेमाल ना करें। हम अपनी आंखों का इस्तेमाल रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक करें। अगर अल्लाह ने कहा है कि आंखें नीची करके रहा करो तो नीची करके रखें। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ चीजों के देखने का हुक्म दिया तो उन्हें देखें, जिन चीजों से मना किया उन्हें ना देखें। तो यकीनन हम अपनी आजादी वाले हिस्से में भी अल्लाह पर ईमान रखने वाले हो गए और हम अपनी आजमाइश में कामयाब हो गए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जगह फरमाया, इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, हमने मोमिनों से उनके जानो माल खरीद लिए, वो हमारा है ही नहीं, ये चीज हमारी है नहीं, वजूद हमारा नहीं है, ये तो एहसान है अल्लाह का कि वजूद हमारा ना होने के बावजूद भी हमारे इख्तियार में, उसका एहसान। तो इस एहसान को मानते हुए उसके शुक्र में अपने इन आज़ा और जवारेह को अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें और अपनी आजादी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की गुलामी में दे दें, इसी का नाम ईमान। अब यही इस्लाम है, ऐसा ही करने वाला वह अपनी जिंदगी में हकीकत में मोमिन है। हम मुसलमानों का एक खास मामला है कि हम नेक आमाल के सिलसिले में अक्सर व बेशतर इल्ला माशाअल्लाह ये समझते हैं कि नमाज, रोजा, चंद आमाल को हम नेक आमाल समझते हैं। मस्जिद बनाया भाई, बड़ा नेक काम किया, नमाज पढ़ने जा रहा है, बड़ा नेक काम कर रहा है, कुरान पढ़ रहा है, नेकी कर रहा है, लेकिन जो दुनियावी और सामाजिक काम जिसे मुस्लिम के अलावा गैर मुस्लिम भी देखता है, जो मस्जिदों में नहीं आता, जो हमारे दुरूस में नहीं बैठता, वो दूसरे कामों को नेकी समझता और उनको हमने नेकी समझाई। हमारे यहां मामला यही है। इस उन्वान के मुंतखब करने का शायद मकसद भी यही है कि हम ये समझें कि मस्जिदों के कयाम, नमाज के कयाम, कुरान की तिलावत, हज और रोजे, जकात के अलावा भी नेकियां, सिर्फ इतनी ही चीजें नेकियां नहीं, जो पांच पिलर्स हमको दिए गए हैं, पांच सुतून दिए गए हैं, सिर्फ इतनी ही नेकियां नहीं है, ये तो सुतून है, इनकी आराइश और जेबाइश के लिए और भी आमाल है। वो सारे आमाल जब हम करेंगे तो जाकर के हम मुकम्मल तौर पर मुसलमान। अब कहेंगे यकीन कलिमा पढ़ लिया मुसलमान हो गए, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसके कुछ तकाजे भी तो हैं, उन सारे तकाजों की तकमील का नाम ईमान। और इसीलिए कहा गया कि ये सारी चीजें जो अल्लाह और उसके रसूल ने जिन चीजों को भी नेक कहा वो सब नेक है और सबको नेक की तसव्वुर करके किया जाए। ये और बात है कि उनके दर्जात छोटे बड़े हैं, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हैं, अल ईमान बिज़ुरुम व सबरूना औ बिज़ुरुम व सित्तून शुबा, ईमान के 70 से जायद या 60 से जायद शोबे हैं, दर्जात हैं। अफजलुहा कलिमतु ला इलाहा, अफजलुहा ला इलाहा इल्लल्लाह, अफजलुहा कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बुलंद दर्जा ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बुलंद दर्जा, ये नेकियों के दर्जात। व अदना इमादतुल अदा अन तरीक, और उसका सबसे छोटा रास्ते से खराब चीज को हटा देना। अब इसके दरमियान कोई आप एक और सातवां छोड़ दीजिए तो 58 दर्जे और भी, वो क्या है? वही यही सब नेकियां जिनको हम नहीं जानते,
ढेर सारी नेकियां। कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह इतना ऊंचा है, इतना बड़ा दर्जा है नेकी का। एक रिवायत है इब्ने हिब्बान की, सही रिवायत, हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से पूछा, ऐ अल्लाह मुझे एक ऐसा जिक्र दे दे कि जिसके जरिए से मैं तुझे याद करता रहूं, एक जिक्र जिसके जरिए से मैं तुझे याद करूं, मखसूस जिक्र दे कोई। तो अल्लाह ने कहा ला इल्ला कहा करो, ला इलाहा इल्लल्लाह इसका जिक्र किया करो। तो कहा अल्लाह ताला ये तो सारी दुनिया कर रही है, कोई नई चीज दे, कोई नया कलिमा हो, नई बात हो, ये तो पूरी दुनिया कर रही, जितने मोमिन है सब कर रहे हैं, मैं नई चीज मांग रहा हूं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, रिवायत के अल्फाज हैं कि अगर सातों आसमान और उसमें बसने वाले सारे लोग और मेरे अलावा सारी मखलूकात, सातों आसमान और उसमें बसने वाले मेरे अलावा सारी मखलूकात और सातों जमीन एक पड़ने में रख दी जाए और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह दूसरे पड़ने में रख दिया जाए, लमालत बिहिन्ना, तो इन सारी चीजों को ये कलिमा जो है तोड़ देगा, सब में वजनी हो जाएगा, ये सारी चीजें हल्की हो जाएगी। अल्लाह के नाम में ये कुदरत, ये ताकत है और ये उसका वजन है कि उसके मुकाबले में कोई चीज नहीं ठहर सकती। और कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह का दर्जा इसलिए इतना बुलंद है कि ये एक कलिमा हर किस्म की बुराई को मिटाने की अपने अंदर ताकत रखता है, ये कलिमा अपने अंदर तमाम बुराइयों को मिटाने की ताकत रखता है। और इस कलिमे में यह खूबी है कि इस कलिमे की बुनियाद पर ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन और आसमान की पैदाइश की है, इस कलिमे की बुनियाद पर हम इंसानों की पैदाइश हुई है, वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इस कलिमे की बुनियाद पर ही हुई है। इस कलिमे की बुनियाद पर ही एक इंसान के लिए जन्नत और जहन्नम का फैसला वकूफ, इस कलिमे की बुनियाद पर ही एक शख्स को कयामत के दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हासिल होने वाली, ये कलिमा इंतहाई अजीम, इससे बढ़कर कोई चीज हो ही नहीं सकती। इसलिए कलिमे का दर्जा सबसे बुलंद और इसका सीखना हर इंसान पर उसके तमाम तकाजों से पहले लाजिम और फर्ज भी। सबसे पहले अल्लाह को पहचाने, अल्लाह की कुव्वत को पहचाने, अल्लाह की कुदरत को पहचाने, अल्लाह की अजमत को पहचाने और उसके बाद फिर अपनी अजमत को पहचाने और अपनी अजमत को पहचान करके दुनिया के हर हिस्से से कट करके सिर्फ अल्लाह का वजह, यह सबसे बड़ी नेकी। उसके बाद नेकियां ढेर सारी हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु सुलामा मिनन नास अलैहि सदाकतुन कुल्ल यौम तत्लु फीहि शम्स, आदमी के हर जोड़ पर रोजाना सदका वाजिब होता है, हर दिन जिस दिन के सूरज तुलू हो, इसका मतलब हर दिन, हर दिन आदमी के हर जोड़ पर एक सदका वाजिब होता है और उसे चाहिए कि वो सदका करे, हर जोड़ के बदले एक सदका वाजिब होता है। दो आदमियों के दरमियान इंसाफ कर देना ये भी सदका है। नेकी देखिए अल्लाह के रसूल बयान फरमा रहे नेकियां ढेर सारे, दो आदमियों के दरमियान इंसाफ करना ये भी सदका, वो तो अवतर सदका, और आदमी का अपनी सवारी के सिलसिले में किसी की मदद कर देना, उसको सवार कर लेना या उसका सामान अपनी सवारी पर रखकर किसी जगह पहुंचा देना, यह भी सदका है। और तीसरी चीज बताई, वल कलिमतु तय्यिबतु सदका, हर पाकीजा कलिमा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सारे कलिमात ये भी सदका, व बिकुल खुत्वतिन तमशीहा इला सलाति सदका, और उसका हर कदम जो वो मस्जिद की तरफ चलकर आता है ये भी सदका, हर कदम उसका सदका। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तुमीतुल आदा अन तरीक सदका, और उसका रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज को हटा देना ये भी सदका। आगे इस रिवायत में एक चीज मौजूद है और इन सारी चीजों के लिए सिर्फ चार की दो रकातें काफी है। मेरे मौजू से मुताल्लिक ये पूरी रिवायत है, कितनी चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि ये सब चीजें भलाई हैं, दो आदमियों के दरमियान इंसाफ करना। अब ये अपने घर में भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, हमारे दो बच्चे लड़के उनके दरमियान हम इंसाफ से काम लें,
लड़े नहीं, वैसे भी इंसाफ से काम ले, हर एक के साथ बराबर और भलाई का बर्ताव करे, अपने अहलेयाल के साथ भलाई का बर्ताव करे, अदर करे। अदर का कितना बड़ा रुतबा है कि अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी अदर करता है वो कयामत के दिन नूर के मिंबर पर होगा। और इसके लिए बादशाह होना शर्त नहीं है, काजी होना शर्त नहीं। आप अपने घरों में भी अदर कीजिए इंसाफ के लिए, अपने बाल बच्चों के साथ, अपने अहलेयाल के साथ, आपको ये रुतबा मिलेगा। बहुत कीमती चीजें हैं। तो दो लोगों के दरमियान आदर करना ये भी तो नेकी है, क्या इसे नेकी ना तसव्वुर करें। अरे भाई दो बच्चे हमारे हैं, दोनों के साथ भला बर्ताव कर रहे हैं, दोनों को हम दीन की बातें सिखा रहे हैं, दोनों के साथ वही चीजें वही मामला पेश कर रहे हैं जो एक के साथ पेश कर रहे हैं। एक सहाबी का वाक्य इस सिलसिले में बड़ा प्यारा था। एक सहाबी है, नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के बाद एक दरखास्त पेश की, अल्लाह रसूल आप गवाह बन जाइए, मैंने अपने बेटे को एक गुलाम दिया, मैं अपने इस बेटे को, बेटा भी साथ में लेके गए, आप गवाह बन जाइए, मैं अपने इस बेटे को एक गुलाम दे रहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और दूसरे बेटों को उनको दिया? तो कहा नहीं, इन्हीं को दिया। तो कहा क्या ये बताओ तुम कि तुम चाहते हो कि तुम्हारे सारे बेटे तुम्हारी खिदमत करें? कहा हां। तो कहा फिर सबके साथ इंसाफ करो, मैं इस जुल्म पर गवाह नहीं बनने वाला, मैं इस जुल्म पर गवाह बनने वाला नहीं हूं। ये है अदल जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अदल करो, सारे बच्चों के साथ यकसा बर्ताव करो, एक को आपने दूसरी चीज दी, दूसरे को नहीं दी, तो उससे क्यों आप उम्मीद रखते हैं कि मुस्तकबिल में ये भी हमारी उसी बच्चे की तरह खिदमत करे जिसके साथ हमने भला बर्ताव किया था। जिसके साथ भला बर्ताव नहीं किया वो खिदमत क्यों करेगा? इसी तरीके से दूसरी चीज बताई कि अपनी सवारी पर किसी को बैठा लेना या अपनी सवारी पर किसी का सामान पहुंचा देना, ये भी सदका है। सवारी का सदका निकल रहा है। कितने हैं हम में से लोग? हम तो अपने पहचान वाले को मिले, जल्दी है भाई जरा देरी मुझे हो जाएगी, मैं जल्दी भागता हूं, हमारे पास फुर्सत नहीं है। वैसे मौजूदा दौर तो इतना खराब भी है कि अगर बैठा लिया तो शायद वो ये कोशिश में रहता है गाड़ी इसकी चली जाए, मैं ही ले लेता हूं, इसको बाहर कर दूं, इसलिए भी आदमी घबराता है। मामला खराब भी है दुनिया के, लेकिन क्या इस किस्म के मामला पहले नहीं थे? तब भी तो थे, लेकिन तब भी लोग नेकियां करते थे। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन चीजों पर फिर से अमल पैरा हो, इस घबराहट की बुनियाद पर कि हमें ये धोखा देगा, पहले ही से हम एक मन बना लें कि धोखा मिलने वाला है। क्यों ऐसा मन बनाए? हम भलाई का सिलसिला जारी रखें, उसमें धोखे भी हो सकते हैं लेकिन भलाइयां भी तो हो सकती है, भलाई फैलाएंगे तब ना भलाई बढ़ेगी। इस तरीके से तीसरी चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल कलिमतु तय्यिबतु सदका, और पाकीजा कलिमे भी सदका, ये भी एक नेक अमल है। पाकीजा कलिमात में आपको बताया जा चुका है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे बेहतरीन कलिमा, उसके बाद ढेर सारे कलिमात। एक कलिमा जो हम एक दूसरे को बतौर तोहफा दे सकते हैं वो हमारा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, हम एक दूसरे को सलाम किया करें, ये भी तो एक पाकीजा कलिमा है, एक दूसरे को दुआएं देते हैं। और यहां भी हमको अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया है कि हम पहचान कर ही सिर्फ सलाम न करें कि भाई इसको मैं पहचानता हूं, ये मुसलमान मेरे महल्ले का है, मैं इसे जानता हूं, ये तो मेरा पड़ोसी है, सिर्फ उसी को सलाम करें। हर वो शख्स जो आपको मुसलमान नजर आता है, जिसको आप ये समझ सकें कि ये मुस्लिम है, ये और बात है कि मौजूदा जमाने में हालत यह है कि पहचानना ही मुश्किल है कौन मुसलमान है कौन नहीं। यहां तक कि एक मरतबा तो मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने मजमून लिखा था कि एक जगह एक शख्स का एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट के बाद ये तलाश शुरू हुई भाई कि ये मुसलमान है कि गैर मुस्लिम है, तो मजबूरन उन्हें उस शख्स की सत्र खोलनी पड़ी ये देखने के लिए कि मुसलमानी इसको हम कहते हैं मुसलमानी हुई कि नहीं, ताकि पहचाने मुसलमान है कि नहीं। चेहरा मोहरा ऐसा है नहीं कि पहचाना जा सके मुसलमान, कैसे सलाम करेगा कोई शख्स, कैसे सलाम करे? तो इसलिए जरूरी है कि वहां भी आप पहचान सकें। और हर मुसलमान को यह जरूरी है कि वो अपनी जाहिरी पहचान ऐसी बनाए, आखिर जाहिरी पहचान बनाना भी तो एक नेकी है, क्या नेकी नहीं है? ये भी तो नेकी है जाहिरी पहचान बनाए, सिर्फ इस खौफ से कि दुनिया के सामने हम इस हालत और इस हयात में जाएंगे तो दुनिया हमें गलत निगाहों से देखेगी, घूरेगी, सताएगी, इस खतरे की बुनियाद पर क्या हम अपने इस्लामी पहचान को छोड़ दें? ये भी तो नेकी। और हमारे एक दोस्त तो कहने लगे एक बार बड़ी प्यारी सी बात, उन्होंने कहना था उनका कि भाई जब ट्रेन के डिब्बे में सवार हुई है तो ऐसा महसूस होता है अगर दाढ़ी वाले और टोपी वाले हम हो तो लगता है शायद पूरे डिब्बे में अकेला हूं,
हालांकि उसमें 10 पीस होते हैं। अगर सारे लोग एक हयात वाले हो जाए तो हमें यह एहसास होगा, सीना हमारा कुशादा रहेगा, मजबूत रहेगा, मेरे भाई यहां 10 पीस मौजूद है। कितनी बड़ी चीज है कि हमारा जाहिरी जो इस्लाम है, जिससे इस्लाम का जाहिर महसूस होता है, जो इस्लाम के शायर और पहचान है, ये हमारे दरमियान हो ताकि दुनिया देखते ही पता लगे हाँ मुस्लिम जा रहे, हम उससे छुपने लग जाते। तो जब वो जाहिर हमारा होगा तो एक शख्स एक नेक कलिमा आप तक पहुंचा सकेगा सलाम वालेकुम का। जाहिर ही नहीं, पहचानना ही मुश्किल है, कोई खुद से सलाम कर ले तो पहचानता था हाँ ये मेरा भाई मुसलमान। क्यों ऐसा ना हो? क्या वो नेकी नहीं है? वो भी तो नेकी, नमाज रोजे के अलावा वो भी तो नेकी। कहते थे भाई कोई जरूरी है क्या? अब तो दुनिया कह रही है नमाज रोजे से भी आगे, खाली अल्लाह को याद करना ही तो नेकी है। पूरा दीन यही है कि अल्लाह को बन जाए, हम अपने घर में है बहुत अच्छे अच्छे काम करें, नमाज रोजा कोई जरूरी थोड़ा। अब तो यहां तक पहुंच रही है दुनिया, अल्लाह महफूज रखे हमको और आपको और तमाम मुसलमानों की इस किस्म की बुरी सोच से। और उसके बाद